एक हरे भरे जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी। एक पेड़ की डाल पर एक छोटी चिड़िया ने अपना घोंसला बनाया था। एक दिन लोमड़ी ने चिड़िया को देखा और सोचा, अगर मैं इसे पकड़ लूं तो यह स्वादिष्ट भोजन होगा। लोमड़ी ने कहा, तुम बहुत सुंदर गाती हो, मेरे लिए एक गाना गाओ। चिड़िया लोमड़ी की चाल समझ गई। चिड़िया ने कहा, मैं गाऊंगी, लेकिन पहले तुम अपनी आंखें बंद करो। जैसे ही लोमड़ी ने आंखें बंद की, चिड़िया तुरंत उड़कर भाग गई। लोमड़ी ने सीखा कि चालाकी हमेशा काम नहीं करती। चिड़िया ने सीखा कि बुद्धिमानी से खतरे से बचा जा सकता है।